अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, अब इंशाल्लाह जो नए क्लाइंट्स आने वाले हैं या हमारे पुराने जो जितने भी क्लाइंट्स हैं उनके लिए एक नई और खुशखबरी है। अभी इंशाल्लाह ये बहुत बड़ा सेटअप इंस्टॉल कर लिया गया है। अब जिस भी फ्रेंड्स को मोल्ड तैयार करवाना है इंशाल्लाह बहुत जल्द उसको मोल्ड हम तैयार करके दे देंगे। यानी कि पहले हम कम से कम 20-25 दिन का टाइम लेते हैं, लेकिन अब उनको जल्द ही मोल्ड तैयार करके हम डिलीवर कर देंगे।